हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बना सकेंगे एक पेपर प्लेन। पेपर बहुत सारी गलती से बोलने में मिस्टेक हो गए, कोई बात नहीं। चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको पेपर को अच्छे से फोल्ड करना होगा कि आपका वर्क भी बहुत अच्छे से बन जाए। स्टार्टिंग में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, पर बाद में आप बहुत अच्छे से कर पाओगे, इसलिए पूरी वीडियो जरूर देखना। देखिए, मुझे भी थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, पर मैं एडजस्ट करूँगा। आपको भी इसको ऐसे ही बनाना है। शुरुआत में परफेक्ट नहीं बना तो भी चलेगा। और ये हमारा बहुत अच्छे से बन चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करना और कमेंट भी करना।